क्या होगा अगर तुम कभी किसी से सीरियसली बात कर रहे हो और अचानक हिचकी आ जाए? तो देखो, हिचकी तब आती है जब तुम्हारा डायफ्राम जो लंग्स के नीचे होता है अचानक झटके से कॉन्ट्रैक्ट करती है। उसके तुरंत बाद तुम्हारी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं और हिक वाली साउंड निकलती है। पर यह तभी होता है जब ज्यादा जल्दी खाना खा लो, सॉफ्ट ड्रिंक पी लो या अचानक हंसी आ जाए। इसलिए मम्मी पानी पिलाती हैं और अचानक डरा देती है, क्योंकि इससे डायफ्राम रीसेट हो जाता है। चलो अब स्क्रॉल करना बंद करो, कहीं तुम्हें हिचकी ना आ जाए।